نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين صدق الله العظيم. یہ سورہ زمر کی دعائیں ہیں, ان کا ترجمہ یہ ہے کہ اس کتاب کا نزول اس اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست ہے اور ساری حکمتوں کا جاننے والا ہے. بے شک ہم نے کتاب آپ کی طرف حق کے ساتھ نازل کی ہے, بس آپ اخلاص کے ساتھ اللہ کی بندگی کیجیے. آپ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کی بندگی کیجیے. دوسرا مرتبہ بھی آیت آپ کے سامنے آئی تھی, دین میں داخلہ ہوتا ہے ایمان قبول کرنے سے, اس کے بعد اعمال کا درجہ ہوتا ہے. تو ایمان بھی اخلاص سے ہونا چاہیے اور عمل بھی اخلاص سے ہونا چاہیے. تو جو ایمان صرف دکھاوے کے لیے ہے وہ نفاق ہے, منافقت ہے. تو پچھلے مرتبہ آپ کے سامنے چند باتیں آئی تھیں, جو ہے ایسا ایمان اللہ کے پاس ایمان کہلانے کا مستحق نہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ان المنافقین یخادعون اللہ وخادعہم اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا یراؤون الناس ولا يسكن الا قليلا مذبذبين بين ذلك لا اله ولا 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 اله ولا ومن يذل الله فلن تجد له سبيلا. منافقین چاہتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دینا, اللہ کے دل کی بات جاننے والے. پوچھتا اس میں آیا تھا کہ یہ لوگ جو ہے وہ میرے ناسی لوگ بعضی کہتے ہیں کہ ہم آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین, یخادعون اللہ والذین آمنوا, یہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. دھوکہ دیتے ہیں لفظ ہے, لیکن دھوکہ کیا دے سکتے ہیں؟ تو اس کا صحیح مفہوم ادا ہوتا ہے دھوکہ دینا چاہتے ہیں. اپنی دانش میں سمجھتے ہیں کہ ہم نے دھوکہ دے, کیا دھوکہ دیں گے, اللہ کوئی دھوکہ دے سکتا ہے؟ تو یہاں اللہ تعالیٰ یخادعون اللہ, اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں لوگ, لیکن وہ خادم اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے, دھوکے میں ڈال دیا انہوں. تو یہ دل میں ایمان نہیں ہوتا تو آپ بولیں گے کہ یہ آیتیں آپ جو ہے ان لوگوں کے لیے تھیں. تو حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں تو نفاق معلوم ہو جاتا تھا, لیکن آج معلوم نہیں ہوتا. آج یا تو کفر ہے یا تو ایمان ہے. اس زمانے میں وسلم کی وہی آتی تھی کہ یہ لوگ, آپ نے ایک مرتبہ کہا کہ لوگ منافق, اٹھ جاؤ منافق, نام لے کے بولے یہ لوگ منافق ہیں. حذیفہ رضی اللہ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار صحابی ہیں, آپ نے ان کو منافق کے نام بتا دیے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ جیسے صحابی جا کے پوچھے تھے کیا میرا نام بھی منافق کی فہرست میں پوچھتے تھے. معلوم نفاق کے مر سے صحابہ کرام کتنا ڈرتے تھے. تو اور حذیفہ رضی اللہ جس کی نماز پڑھتے تھے حضرت عمر بھی ان کی نماز پڑھتے تھے. کسی کا انتقال ہو جاتا تو حذیفہ جس کی نماز پڑھتے تھے حضرت عمر بھی ان کی نماز جا کے پڑھتے تھے. ایک حذیفہ نماز نہیں پڑھ رہا پھر نہیں پڑھتے تھے. تو ان کے دل کا نفاق اللہ تعالیٰ وہی کی طرح سنبھال کر, لیکن انہوں نے وہ کہتے ہیں حذیفہ کہنا ہے کہ انما النفاق ولا عهد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نفاق رسول کے زمانے میں تھا. تو اما اليوم الایمان والکفر, تو صرف ایمان ہے کفر ہے؟ انہیں کے قول پر میں آپ کو بتا رہا ہوں بات, کہ ایسے مسلمان موجود ہیں جو کفر کے کلمات نکالتے رہتے ہیں. اب ان کو مرتد کر کے دین سے خارج کرنا بھی ممکن نہیں ہے, ہمارے ساتھ ہی رہتے ہیں یہیں اٹھتے بیٹھتے. اس لیے ابھی جو آیت میں نے تلاوت کی سورہ نساء کی آیت ہے 143 پہ آیت ہے ان المنافق یخادعون اللہ وہ خادم, وہ اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. کون ہیں یہ ہمارے پاس جو سیاسی سماجی قسم کے لیڈر ہیں, عمرہ ہیں, سب انہیں کہ اعتقادی طور پر بھی نفاق موجود ہے. عملی نفاق تو ہے ہی ہے, عملی طور پر نفاق ہے ہی, اس کے بارے میں کوئی. تو جو حدیث میں کیا تھا اربن من کن فی کان منافقا خالصا, چار صفات ہیں جس کے اندر ہیں وہ پکا و پورا منافق ہے عمل کے لحاظ. من کانت فی خصلت من کانت فی خصلت من نفاق حتی یدہا, اگر اس میں سے ایک صفت بھی ہے
तो निफाक की एक सिफत उसके अंदर है जब तक कि न छोड़े। इज़ा ऊतु मिन खान, जब उसको अमानत सौंपी जाती है तो खयानत करता है। इज़ा हद्दसा कज़ब, जब बात करता है झूठी बात करता है। इज़ा वादा अखलफ, जब वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है। इज़ा खासम फजर, जब कोई बात मुबासा बहस मुबासा होता है तो गाली गलौज पर उतर आता है। अभी चार से बात को देखिए किसको आराम है। अमली निफाक तो मौजूद है ही है, लेकिन एतकादी निफाक भी मौजूद है। बहुत से लोग हैं बस राय ना मुसलमान हैं, और ख़ास तौर पर आप जो लोग सियासी किस्म के लोग हैं या लीडर किस्म के लोग हैं, उमरा हैं, इनको देख लीजिए ईमान जो है सिनाचिर कर देख लीजिए, ईमान ज़रा भी नहीं मिलेगा। उनकी बातें उनके आमाल सारे ज़ाहिर कर रहे हैं कि उनको ये दीन से ईमान से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो एतकादी निफाक भी मौजूद, अच्छी तरह समझ लीजिए। जाहिर होता था नबी सल्लम के जरिए से, वही आती थी कि फला आदमी ये है। आज वो खुद बोल रहे हैं ना, हमको क्या करना है, हम तो कोई चीज़ उनके सिर थोप रहे हैं। हम उनको बोलेंगे तो मुनाफिक, अरे तुम उन अपनी ज़बानों से वो कलिमात निकालते हैं जो कुफ्र के हैं और फिर मुसलमानों मिले जो रहते हैं। ख़तरनाक किस्म के लोग याद रखो। हम लोग समझते हैं हमारे हमदर्द हैं, हमारे लीडर हैं, हमारे, अरे कहाँ तुम्हारे लीडर हैं भैया, दीन ईमान से कोरे लोग तुम्हारे लीडर हो सकते हैं बताओ। दीन और ईमान से कोरे हैं तो क्या वो तुम्हारी सही नुमाइंदगी कर सकते हैं क्या? तो जैसा अमली निफाक जो है आम है, किसी को फौरन नाफिक नहीं कहेंगे तो, लेकिन अमली निफाक की सिफातें तो मौजूद हैं मुसलमानों के अंदर। कितने लोग अमानते हैं रखते हैं, खयानत कर जाते हैं, क्या कितने बड़े स्कैंडल देते हैं। कोई वहाँ चेयरमैन है, कोई सेक्रेटरी है, फलां है, अरे मैंने पहले बहुत खाया जिन्हें पहले वाला बोलते आप कुछ दें, कौन नहीं खाता साहब, यहाँ सब खाते रहते हैं किस लेवल पर, सब खाते रहते हैं लेवल भी, क्या किसी को मुस्तस्ना नहीं कर सकते, बस चल रही गाड़ी। कई बनते हैं साहब, खाने के वैसे बने रहते हैं, और क्या है, अमानतों में खयानत तो बिल्कुल आम है। वैदा खिलाफी, वैदा खिलाफी वैदा करके बस वैदा को इसलिए किया जाता है कि उसको तोड़ा जाए, उसको पूरा न किया जाए। इस हद दस अगर झूठ बोलना तो बिल्कुल आम हो गया। एक साहब पूछो क्या भाई, नहीं लो साहब झूठ बोले पर तक दिन नहीं निकलता, दिन का निकलना इस पर मन कर रखा है, इनका झूठ बोले तो दिन निकलता, झूठ ही निकलता निकल बस बिल्कुल। क्या कहना चाहिए, लाजमा बना हुआ है झूठ, इतना कसरत से बोला जाता है। और सियासी लोग तो आप देख ले झूठे वैदों के क्या होता है उनके पास, पुराने जो है शोरा ने लिखा है कि माशूक के वजह झूठे होते, अरे इनकी वजह उससे झूठे होते हैं। मतलब खास में फजर, जब कुछ बहस मुबासा कुछ तकरार आती है तो गाली पड़ो, क्या गालियाँ सुनते हैं मुखलस गाली। तो ये चार सिफात नहीं, और भी बहुत सी सिफात नहीं उसको बयान करना, सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ मैं आपको, अगर ईमान के अंदर इखलास नहीं है आगे क्या है। इन मुनाफिकीन फी दर्कि लसफिल मिन नार बलन तजिद लहू मिन दूनिल्लाह नसीरा, मुनाफिकीन तो जो है दोज़ख के सबसे निचले तबके में जाएंगे। मालूम, अरे ये तो खुले काफिर ही मालूम है, हमारे काफिर है भाई, उससे हम पूरी तरह एहतियात कर लेते हैं। अरे ये तो अंदर बैठा है ना, हमारे आस्तीन बन के बैठा हुआ है, कितने लोग थे, एक दो करके नहीं है। ये तजिया मेरा नहीं है, इस्लाम के आलम सबसे बड़ी शख्सियत तजिया है मैं जो पेश कर रहा हूँ। बेशुमार लोग मुनाफिकीन जो उमरा कहलाने वाले हैं, जो हुकुमा हुक्मरान बने हुए हैं, 40-50 मुसलमानों की हुकूमतें हैं, अब नाम लेते हुए पूरी फहरिस्त पेश करना तो मुझे नहीं है। सिर्फ देखो पूरे निफाक, एतकादी निफाक, अमली निफाक कर रहा हूँ, कहाँ अमली निफाक कर रही है, एतकादी निफाक भी मौजूद है। उसी ने सारी गड़बड़े पैदा कर रखी, उसी की वजह से सब कोई, अरे मुसलमान ऐसा करेगा, मुसलमान ऐसा सोचेगा, उसकी फिक्र ये हो सकती है, उसका नजर ये हो सकता है क्या इसके बारे में, दीन के बारे में नहीं हो सकता। तो बहरहाल इखलास के बारे में बात हमारी आ रही है, उसी हद तक महसूस रहता हूँ मैं कि ईमान अगर इखलास से नहीं है तो उसके लिए ये बात सुनाई जा रही है, इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफल मिनन नार वलन तजिद लहू मिन दूनिल्लाहि नसीरा। मुनाफिकीन दोज़ख के सबसे निचले तबके में, सबसे सख्त अज़ाब उनको होने वाला, वो समझेंगे बच जाएंगे, यहाँ कुछ मुसलमानों को वो कर लेंगे, मुसलमानों के साथ जो है उनको धोखाबाजी करेंगे, मुसलमान बन के जो है हुक्मरान बन सकते हैं। तो अब की जो कितनी मुसलमानों की हुकूमतें हैं देख रहे हैं आप, रोड अटकाने वाले कौन है इस्लामी कानून के लिए, इस्लाम के निफास के लिए, यही तो लोग क्यों नहीं जाए सब लोग। एक काफिर रोड अटका सकता है, लेकिन एक मुसलमान की रोड अटका रहा है,
एक काफिर रोड़े अटकाता है तो ठीक है, ये मुसलमान के रोड़े अटका रहे हैं भाई। इसलिए अल्लाह ताला फरमाने की दरअसल असमन ये सबसे दोजक के नीचे तक में जाएंगे। तो एक तो ये ईमान वाला निफाक है जो खतरनाक है, मौजूद है, क्योंकि मुझे इसलिए थोड़ी सी तस्दीक करनी पड़ेगी, उसमें वो लिखा हुआ है कि जो है उस जमाने में तो अब नहीं है ऐसा लिखा है, अब नहीं है नहीं अभी मौजूद है। उस वक्त मालूम होता था वही के जरिए से, अब मालूम होता है उनके ख्याल देख रहे नहीं, उन्होंने क्या ख्याल जाहिर कर रहे हैं, उनके ख्याल उनके नजरियात तो बिल्कुल साफ खुलकर बयान कर रहे हैं, लेकिन भाई नाम मुसलमानों का है, इस्लाम मुसलमान होने का दावा भी करते हैं वो लोग, कहाँ है हमारे माशरे के अंदर है ये देखिए, ये बड़ा खतरनाक मामला है। वो किसी गैर माशरे में होते ये नहीं होता था हमको खतरनाक, लेकिन हमारे माशरे के अंदर है, लोग भोले भाले लोग समझते हैं कि हमारे लीडर हैं, हमारे लीडर कहाँ हैं भाई, वो कुफ्र के निफाक के लीडर हैं। तो इसलिए अल्लाह ताला उनको फरमा रहे हैं ऐसे लोगों के लिए जो है सबसे दोजख का सख्त तरीन जो है जो तबका है दोजख का उसमें ये लोग जाने वाले। तो आमाल जो है अल्लाह ताला जो कबूल करते हैं सिर्फ इखलास की बुनियाद पर कबूल करते हैं। मशहूर हदीस जो इमाम बुखारी ने साहिब मिश्कात ने और तमाम अक्सर पहले पहले जो है उसी से शुरू किया है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, सारे आमाल का दरमियान नियत पर है। हदीस को कहा है कि निस्फिल उसके अंदर आ गया, लेकिन मानवा आदमी को वही कुछ मिले जिसकी वो नियत करता है। फमन कानत हिजरतो इल्लाह व रसूली, जिस हिजरत अल्लाह रसूल के लिए है, फ हिजरतो इल्लाह व रसूली, फमन कानत हिजरतो इल्लाह दुनिया युसीबुहा और इमरातिन यतज़व्वजुहा व हिजरतो इल्लाह महाजरिलै, जिसकी हिजरत दुनिया हासिल करने के लिए है या किसी औरत से निकाह करने के लिए है। तो यहाँ इसलिए अल्लाह की बयान करना पड़ा कि एक औरत थी उम्म कैस, उसने एक साहब से कहा तुम हिजरत करके आ जाओ मैं तुमसे निकाह करूँगी, तो इसलिए निकाह उसने निकाह करने के लिए हिजरत की। इसने जो एक साहब जो थे इसलिए उनका नाम क्या था, मुहाजिर उम्म कैस था, मुहाजिर उम्म कैस के नाम से जाना था। उम्म कैस जो औरत थी उससे निकाह करने के लिए हिजरत किया इसने, और उसने अल्लाह के लिए। तो जो काम भी है अल्लाह के लिए अगर है तो ही अल्लाह कबूल करेंगे, अल्लाह के लिए नहीं है अल्लाह ताला कबूल नहीं करेंगे। तो बहुत सारे लोग हम काम कर रहे हैं तो इस कामों का हमको जायज़ा लेना है कि क्या वाकई वहाँ तो कुछ भी नहीं मिलने वाला, याद रखो, बल्कि उल्टा जहन्नम में जाना पड़ेगा। एक आदमी काफिर है मुशरिक है जहन्नम में जा रहा तो जाना वो उसके लिए लाजमी है भाई, वो उसके लिए वो मुनासिब है जाने के लिए, जाना ही चाहिए उसको। एक आदमी ईमान वाला है, एक आदमी जो है अल्लाह के राह में जिहाद करने के लिए गया है, एक आदमी जो है रात दिन जो है दीन का हासिल करके 10 साल 20 साल पढ़ा है जाके दारुल उलूम के अंदर, कुरान पढ़ रहा है पढ़ा रहा है कुरान सुना रहा है वो सब ये कर रहा है, एक आदमी को अल्लाह ने दौलत दी सारी दौलत अल्लाह की लुटा रहा है फिर भी जहन्नम में जा रहा है। ये कैसी बदनसीबी है, क्या चीज़ है उसको ले जा रही है, ये उसके अंदर इखलास है। तो तमाम आमाल की रूह इखलास, तमाम आमाल की रूह इखलास। नबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة رجل استشهد في سبيل الله فأوتي به فعرفه نعمته فعرف قال فما عملت فيها قال قاتلت فيك حتى استشهد. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ سارے لوگوں میں سب سے پہلا جن کا فیصلہ ایمان والوں میں جن کا فیصلہ کیا جائے گا ایک شخص جو اللہ کے راہ میں شہید کر دیا گیا اس کو لایا جائے گا. فَعَرَّفْهُ نِعْمَتَهُ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں اس کو جتائیں گے نعمتیں یاد دلائیں گے میں تجھ کو یہ نعمتیں دیا تھا یہ نعمتیں دیا تھا تو کیا کیا. فَعَرَفْهَا ساری نعمتوں کو یا وہ جو ہے اقرار کرے گا اعتراف کرے گا ہاں اللہ تیری ساری نعمتیں میں اعتراف کرتا ہوں. فَمَا مِلْتَ فِيهَا تو نے کیا کیا جھٹ سے کہے گا کہ قاتل تو فکر اے میں تیرے راہ میں تو جو ہے قتل کرنے جہاد کے لیے چلا گیا قتال کرنے گیا فاستشهد تو مجھے شہید کر دیا گیا معلوم نہیں کیا شہید ہو گیا تیرے راہ میں میں چلا گیا تھا قتال کے لیے جہاد کے لیے اور مجھے شہید کر دیا گیا فاستشهد تو مجھے شہید کر دیا گیا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کذب تو جھوٹا قاتل ان یقال لکوت نہیں کل کہ جریون تجھے بہادر کہا جائے تجھے شہید کہا جائے اس میں تو گیا تھا معلوم خاموش ہو جائے گا وہ کچھ نہیں کہہ سکے گا وہ کیونکہ اللہ تعالیٰ دلوں کھال جاننے والے اللہ تبارک دلوں کھال جاننے والے قاتل تھا تو اس لیے لڑا
जरियन, तुझे बहादुर कहा जाए, तेरे मरने के बाद तेरी शहादत का चर्चा लोग शहीद के नाम से याद करते रहे। फकत कील को कहा जाकर, तुझको कहा जा चुका है, तेरी नीयत वो थी। सुनो मेरे भी, हुक्म दिया जाएगा, फसुहिब अला वजही, उसको मुंह केवल घसीटते ले जाया जाएगा, फअल्किय फिन नार, उसमें डाल दिया जाएगा। कितना बड़ा अमल है अल्लाह की राह में, उसके खून का खतरा पड़ने से पहले उसकी मफरत होती मालूम, अल्लाह की राह में जो गया है उसके खून का खतरा जमीन पर गिरने से पहले मफरत होती। शायद 10 आता है ऐसे लोग उसके खानदान के जो आमाल की वजह से जहन्नम के मुस्तक, उसकी शफात कबूल की जाएगी। क्या दर्जा है उसका? शहादत पाने के अल्लाह के रसूल तो कहते हैं मैं चाहता हूँ, क्योंकि मुसलमान जो है बिल्कुल मेरे चले जाने की वजह से बोल वो हो जाएंगे, मुसलमान जो है गमगीन हो जाएंगे, मैं उनको दिल गिरफ्तार हो जाएंगे, इसलिए मैं नहीं जाना चाहता, वरना मेरा जी चाहता है कि मैं जो भी गजबा निकल रहा है, जो भी लोग जहाँ के उनके साथ चला जाऊँ, फिर अल्लाह की राह में मुझे कत्ल कर दिया जाए, फिर मुझे जिंदा कर दिया जाए, फिर अल्लाह की राह में कत्ल कर दिया जाए, फिर जिंदा अलग करें। शहादत के दर्जे ऐसे हैं मालूम, नबी की ख्वाहिश है, इतना बड़ा दर्जा है, लेकिन आदमी की नीयत में खोट होने की वजह से, खालिस ना होने की वजह से, दिखाने की नीयत होने की वजह से, शोहरत का अंदर जज्बा मौजूद होने की वजह से सवाल। तो हर आदमी को अपना जायजा लेना है, किसी मुझे आप हर को लेना, मैं क्या कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ। उसके बाद सुम उतिया रजुलन तालम तालम अलमहू बकर अल कुरान, फिर उसके बाद एक दूसरे आदमी को लाया जाएगा जिसने दीन का इल्म हासिल किया, हासिल भी किया और लोगों को भी पढ़ाया, पढ़ाता रहा, दीन का आलिम बन गया, बकर अल कुरान, कारी, हाफिज, आलिम, मौलाना, मुफ्ती, सब बन गया। फअर्रफू नेम, अल्लाह ताला उसको अपनी नियामतें याद दिलाएंगे, जताएंगे। फअरफा, सारी नियामतों का इतराफ़ करेगा, अल्लाह तेरी सारी नियामतों का इतराफ़ करता हूँ। फमा अमिल तफिया, तूने क्या किया? قال تعلمت العلم وعلمته وقرات في القران جھڑ جھڑ زور سے بولنا بولتے نہیں آپ میں نے تیرے دل کا علم حاصل کیا تیرے دل کا سکھایا لوگوں کو قرآن تیرے لیے پڑھا قرآن سناتا رہا قرآن پڑھاتا رہا کذبت تو جھوٹا ہے تعلمت العلم ان يقال هو قاری فقد قیل هو عالم تجھے اس لیے کہا تھا کہ لوگ تجھے عالم کہیں تجھے قاری کہا جائے فقط قیل سب کہا جا چکا ہے اب کیا کرے گا اللہ تعالیٰ دلوں خالص جاننے والے علیم بذات الصدور تمہارے سینوں میں کیا اللہ جاننے والے ثم امر به پھر حکم دیا جائے گا فرشتوں کو فصحب علی وجهی پھر منہ کے بل کسی لے جایا جائے گا حتی القی فی النار یہاں کے دوست میں ڈال دیا جائے گا صحیح مسلم کی حدیث ہے یہ حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے ثم أوتي رجل وصى الله عليه وأعطاه من أسناف المال كله فعرفه فعرفها وقال فما عملت فيها قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها أنفقت فيها ایک وہ شخص جس کو اللہ نے ہر طرح کا مال دے رکھا ہر طرح کا مال دولت من أسناف المال كله وس اللہ اللہ نے خوب وسعت دے رکھی تھی ہر طرح کا مال دے رکھا تھا اس کو لایا جائے گا اللہ تعالیٰ اسے پوچھیں گے اپنی نعمتیں یاد دلائیں گے کہا کہ ساری نعمتوں کا اعتراف کرے گا تو تو نے کیا عمل کیا کہ کوئی موقع جو تیری راہ میں خرچ کرنے کا ہے میں نے کبھی نہیں چھوڑا بلکہ خرچ کر دیا جب بھی موقع ہے تیرا میں خرچ کرنے میں ضرور خرچ کرتا رہا تو اللہ تعالیٰ غضب تو جھوٹا ہے فعلت لأن يقال جواد تو اس لیے خرچ کیا کہ لوگ تجھے سخی کہیں تیری سخاوت کا چرچا ہو اس کے لیے تو نے کیا تھا میری رضا کے لیے تو نے نہیں کیا تھا ثم امر به پھر فرشتہ حکم دیا جائے گا فصحب علی وجهی ثم حتی القی فی النار منہ کے بل گھر دے لے جایا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث سناتے بیٹھے رہتے تھے مان یہ حدیث سناتی تو بے ہوش جاتے تھے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے میری ران پر ہاتھ مارا آئے ابو ہریرہ تین آدمی سے پہلے جہنم سلگائی جائے گی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اپنے اللہ کے رسول نے میری ران پر ہاتھ مارا اور کہا کہ اے ابو ہریرہ ان تین آدمی سے جہنم سلگائی جائے گی تو
तो हर आदमी को अपना जायज़ा लेना है कि जो मैं अमल कर रहा हूँ, दीन का नमाज ही पढ़ना क्यों ना हो, रोज़े रखना क्यों ना हो, हज ही क्यों ना करना हो, कोई अल्लाह के नामे देना क्यों ना हो, और बहुत सारे काम हैं, दावत का, तबलीग का, तालीम का, और फिर जो है तस्किए का, जो काम भी कर रहा है आदमी उसको जायज़ा लेना चाहिए कि जो मैं अमल कर रहा हूँ क्या अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। थोड़ा सा भी शायबाद अल्लाह ताला कबूल नहीं करेंगे। अना अगना शुरका यानी शिर्क, मैं तमाम शिरकों से बेजार हूँ अल्लाह ताला का हदीस कुदसी, अना अगना शुरका यानी शिर्क मन अमिल अमलन फअशरक फीही मई गैरी तरक्तुहु व शिर्कहु, बस जो भी अमल करेगा उसमें कुछ और मिला लेगा, अरे वही भी हो जाएगा सुखन आदमी, ये भी हो जाएगा, वो भी हो जाएगा, सब कर देता हूँ, मुझे जरूरत ही नहीं। तो ये हदीस जो पहली हदीस है उसको हमारे उलमा ने कहा कि आधा इल्म इसके अंदर आ गया है, जो भी अमल कर रहे हैं बगैर नीयत के कबूल होने वाला नहीं, और नीयत खालिस हो तो कबूल होगा, बगैर नीयत के अमल होते ही नहीं। आप सिर्फ उठक बैठक कर रहे हैं, नमाज की नीयत नहीं की तो नहीं, आप सिर्फ दिन भर भूखे रहे, रोजे की नीयत नहीं, रोज़ा नहीं हो, अब उसके बाद कबूलियत का दर्जा आता है, तो ये खालिस अल्लाह के लिए कि नहीं, अल्लाह के लिए करना, अपने दिल को पाक करना है, इसीलिए तो तस्किया करना है, इसी को तस्किया कहा गया है, इसी को अमल के रूप कहा गया है कि आदमी जो सिर्फ अल्लाह के लिए अमल करे। अली रज़ी अल्लाह ताला देख रहे हैं सहाबा कराम को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में इखलास नसीब हो गया था, तस्किया हो गया था सोहबत से, अलग सोहबत की कोई ज़रूरत ही नहीं समझते, बस कुछ पढ़ने आ गया अंग्रेजी किसी ज़बान में थोड़ा सा पढ़ लिया, समझ लेके बहुत बड़े बन गए। तस्किया होता है मुज़क्की की सोहबत से, तस्किया का जो फेल है ट्रांजिटिव है, मुतअद्दी है, किसी शख्सियत को चाहता है, खुद बहुत तस्किया नहीं होगा, इलाज अपना भी इलाज होता क्या, बीमार पड़ने के बाद डॉक्टर पास जाना पड़ता है, जैसे डॉक्टर के पास जाके इलाज करते हैं वैसे डॉक्टर से जाके इलाज कराइए, तस्किया करना है अपना भी इलाज कर लेंगे, बहुत बड़ी जो है सेल्फ मेडिकेशन इज डेंजरस, लोग कॉमन लफ्ज बोलता हूँ लोग क्या सब क्या कर ले क्या कर ले बढ़ता है, देखिए ना बहुत से लोग, और ये तो नफ्स का तस्किया है, कितना खतरनाक अमाल है, इतने बड़े बड़े अमाल हैं लेकिन वो इंसान को जहन्नम में ले जा रहे हैं, देख रहे सबसे पहले जहन्नम में जाने वाला हुआ कितना बदनसीब होगा, कितना बदनसीब होगा जो सबसे पहले जहन्नम में जा रहा है, वो शख्स शहीद होके जा रहा है, आलिम कारी मुफ्ती होके जहन्नम में जा रहा है, सखी दाता होके जहन्नम में जा रहा है। तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तमाम सहाबा कराम को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से, इसलिए सहाबी का लफ्ज़ है, जो अदना सहाबा के भी ग्रेड थे ना, सबसे बड़े बड़ा दर्जा वो सिद्दीक़ का है, उसके बाद उमर, उसके बाद आप ऐसे ग्रेड लग जाए, 1,24,000, 1,00,000, कभी 20,000, कभी 50,000, इस तरह आखिरी दर्जे के सहाबी को लीजिए आप, उनका दर्जा भी बड़े से बड़े वली से बड़ा है, बड़े से बड़े वली आप किसको गिनते गिन लो, महबूब उस्मानी को गिन लो या हमारे शेख अब्दुल कादिर जी, इनको गिन लो, किसी को भी बना लो आप, ख्वाजा मन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह दातागंज में किसी को सबसे बड़े बड़े वली से भी उनका दर्जा बड़ा है, मान लो क्योंकि हुज़ूर सल्लम की सोहबत थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ऐन मैदान जंग के अंदर एक दुश्मन के जो है सिर पर बैठे हुए खंजर घोंपना चाहते हैं, उसके फौरन थूक दिया, मुझे फौरन चले गए, फौरन ही तलवार फेंक दी चले गए, तो परेशानी उठ गया, उठ के पीछे पीछे लगा रही, मैं समझता एक सेकंड के अंदर मैं इस दुनिया से उस दुनिया में पहुंचने वाला हूँ, मैं समझ रहा था मैं, मुझे बिल्कुल गुस्सा आके मैंने थूक दिया था, तो आप चले गए, तो कि मैं अल्लाह के लिए तुझे कत्ल करने वाला था, जब तूने मेरे मुंह पर थूक दिया तो मुझे अपनी ज़ात के लिए गुस्सा आया, मैं अपनी ज़ात के लिए कोई काम करना नहीं चाहता, देखो कैसा जायजा अपना लेते थे, बोला कि वाकई दिन हक है, आपके दस्त हक पर उसने इस्लाम कबूल किया, हमेशा आपके साथ लगा रहा, जंगे जमल में जंगे फिल में आपके साथ लगा रहा, मालूम ये इखलास, ये इखलास ये होता है, रे क्या है, चलो अल्लाह के वास्ते मारो, मेरे वास्ते मारो, दोनों मार रहे, हम अपने मदद क्या करते थे, जल्दी मार देते थे और तो जल्दी करते थे काम। एक बुजुर्ग हैं, नाम भी लिखा हुआ उनका है, दरिया के किनारे जो है, दरिया के किनारे टहल रहे थे, एकदम कश्ती आई, कश्ती के अंदर देखेंगे मटके हैं, 20 मटके हैं, तो क्या है, पूछा वो उतार ली किनारे उतार ली लोगों ने, क्या है इसमें, शराब किसके लिए, बादशाह के लिए, सा गया उनको, ऐसा तो था मारना, 1,2,3
आखिर में एक एक या दो मटके छोड़ दिए। जाके तो रिपोर्ट किए बादशाह को, ऐसा सा एक फिरते रहते ना एक बुजुर्ग ऐसे दीवानी जैसे आदमी, उन्होंने मटके फोड़े। बादशाह ने बोला आओ दरबार में, क्या भाई फोड़े तो फोड़े, पूरे भी क्यों नहीं फोड़े, एक दो बचा दिए ना क्या पीने के लिए बचाए। बस वो जो जो मैंने मटके फोड़े थे वो अल्लाह के लिए फोड़े थे, फिर बाद में मुझे जितने फोड़ने के बाद मैं कितना बहादुर हूँ देखो मैं किसी को डरता नहीं, मैं कितना जरी हूँ, ये मेरे दिल में आ गया, फौरन ही मैंने छोड़ दिया। वो अल्लाह के लिए किया था, मैं कोई काम अब गैर अल्लाह के लिए नहीं करना चाहता, अपने नफ्स के लिए नहीं करना चाहता। देख रहे हैं आप, तो आज भी इसी की जरूरत है, काम जो है अल्लाह के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए। नबी मूसा रजी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल सुइल रसूल सल्लम अन रजुलिन युकातिलु शजाअतन युकातिलु हमियतन युकातिलु रियान फ अय्युन फी सबीलिल्लाह क़ाल मन क़ातल लितकून कलिमतुल्लाह हिल उलिया व फी सबीलिल्लाह। अबू मूसा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलल्लाह एक शख्स जो है अपनी बहादुरी दिखाने के लिए जंग लड़ रहा है, एक अपनी अहमियत के लिए लड़ रहा है, अरे हमारे लोगों को ऐसा बोले होता ना, हमारी कौम को ऐसा कहा, मेरे कबीले के लिए हमारे लोगों को ऐसा बोलता है, कौन है बोलने वाला, चलो अहमियत इसको कहा गया। ये एक जो है अपनी बहादुरी अपनी जो है लोगों को दिखाने के लिए इसके लिए कर रहा है। इनमें कौन अल्लाह की राह का मुजाहिद है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मन कातल लितकून कलिमतुल्लाहिल उलिया, तो सिर्फ अल्लाह का कलिमा बुलंद करने के लिए, अल्लाह को राजी करने लड़ रहा है, वही अल्लाह की राह के मुजाहिद है। मुख्तलिफ मकासिद को जमा करके आदमी काम करने जाता है ना, अल्लाह ताला कबूल नहीं करते उसको। किस तरह उन्होंने अपना जायजा लिया, किस तरह उन्होंने अपना जायजा लिया, अपने दिल को देखा, हाँ भाई ये दिल में बात ही है हमारे, बस छोड़ दिया। एक बुजुर्ग थे, नमाज पढ़ते थे पहली सब में, तो मालूम कौन पहली से पढ़ते हैं, आमतौर पर होता रहता ना, कहाँ सब आज नहीं आए तो पूछते हैं लोग, वैसा देखते रहते हैं। 20 साल से वो जो है पहली सब में नमाज पढ़ते थे, एक दिन जो है थोड़ा सा देर, इंसान ही है अवारिस इंसान को लगे हुए हैं, थोड़ी सी देर होगी पीछे से देखे लोग सब बुट बुट देख लें, कहाँ हमारे बैठने वाला आदमी कहाँ है, वहाँ सब देख लेंगे। उसके बाद पूछा क्या कुछ इसकी ज़रूरत थी, देखिए ऐसा मुझे खराब दिख रहा ना बहुत, अपने खुद खराब दिखाऊं, सब लोग उठ के देखे पूछे भी, अब इंसान है अल्लाह ताला भी माफ़ कर देना भाई, अब किसी को जरूरत आ गई तो क्या करेंगे, उठ के चले जाएंगे नहीं, यहीं बैठा रहेगा आपको शदीद तकाजा कजा जा सकते हैं, अब जाना चाहिए। तो उनको देखा उन्होंने कि मुझे ऐसा क्यों खराब लग रहा है, अगर मैंने अल्लाह के लिए किया था तो मुझे खराब नहीं करना चाहिए। अपना जायजा लेके मालूम हुआ कि मैंने जो नमाजें पढ़ी थी उसमें अल्लाह के लिए नहीं था, वो लोगों को माना कि पहली सब का आदमी मालूम है, पहली सब के आदमी सब लोग ही बोलते पहली सब के आदमी हो। अपना जायजा लेकर उन्होंने ये नतीजा निकाला कि जो है मुझे इसलिए खुशी हो रही थी कि मैं पहली सब का आदमी, लेकिन आज मुझे मालूम हुआ कि ये सिर्फ अल्लाह के लिए नहीं था, मेरे नफ्स के लिए था। 20 साल की नमाज दोहराई उन्होंने, 20 साल की नमाज दोहरा ली, अल्लाह मुझे माफ कर दे मैंने जो है नमाज जो पढ़ी थी मुझे धोखा हो रहा था कि मैं तेरे लिए पढ़ रहा हूं, लेकिन मुझे मालूम है कि आज नफ्स के लिए हो रहा है। तो अपने अमाल का जायजा हमको लेना है, कल इखलास के सिवा कुछ चीज काम आने वाली नहीं। इखलास का थोड़ा भी अमल है पता नहीं अल्लाह ताला उसको कितना बढ़ाएंगे। देखिए अमाल को तोला जाने वाला अमल, अमाल गिने नहीं जाएंगे, अमाल को गिना नहीं जाएगा, तोला जाने वाला है। तो आपको मालूम है वो एक शख्स के अमाल लाए जाएंगे इतने ज़्यादा अमाल, बुरे अमाल, परेशान चलो डूब गया, तो अल्लाह ताला तेरी एक नेकी हमारे पास है, एक नेकी क्या काम है इसलिए, एक छोटे से पुर्जे पर जो लिखा हुआ उसका अमल ला इलाहा इल्लल्लाह ईमान, जो इखलास से कबूल किया था, अब वहाँ इखलास नहीं था मुनाफिक के पास, इखलास से इसके पास ईमान था, बोला एक पुर्जा आ रहा है क्या होता क्या होगा उसका क्या बनेगा, तो रख दिया जाएगा तो ये पल्ला झुक जाएगा, इतना छोटा सा पुर्जा बोले कि इतने छोटे पुर्जे मेरा क्या होने वाला है समझ रहा था, लेकिन उसमें वजन है उसके अंदर, अल्लाह के पास कबूल हो गया। तो आमाल जो है गिने नहीं जाएंगे तोले जाएंगे, याद रखें।
तो तौल के अंदर वजन होना है तो इखलास की जरूरत है। इसकी तरफ लोगों की तवज्जो कम है, तवज्जो दिलाने वाले भी कम है, तवज्जो भी कम है, तवज्जो दिलाने वाले कम है। तवज्जो दिलाई जाती है तो लोग तवज्जो नहीं करते, तो हम क्या कर सकते हैं, किसी पे पीठ लगते हैं, किसी का पीछा तो नहीं कर सकते। इसका जरिया वही है जो अल्लाह के रसूल हमारे लिए नमूना रखे गए हैं। तो सबसे बेहतरीन ज़माने के लोग खैरल कुरूनी करनी, मेरा ज़माना सबसे, मेरे ज़माने के लोग सबसे बेहतरीन क्यों हैं? सुम्मल्लज़ीन, उसके बाद तावा साहबा, ताबईन तबे ताबईन, सोहबत की वजह से, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से उनमें इखलास पैदा हुआ था साहबा के अंदर, फिर ताबईन के अंदर साहबा की सोहबत से पैदा हुआ, और फिर तबे ताबईन के अंदर जो है ताबईन की सोहबत से पैदा हुआ। तो आज भी कॉमन फैक्टर सोहबत है। हदीस लंबी है, वक्त नहीं मुझे पेश करने के लिए। तो सोहबत ही से इखलास पैदा होता है, सोहबत से आदमी सीखता है। देखना इंसान है, अल्लाह ताला ने इसको इतना मदनी व तबे बनाया है, लोगों से सीख लेता है, जिन लोगों के पास बैठता है वैसी आदतें सीख लेता है, हत्ता कि इंसान जानवरों से सीख लेता है। जो लोग बकरी में चराने वाले हैं, मुँह देखो उनके मिजाज के अंदर इंकिसारी होती है, तवाज़ु होती है। ऊँटों को चराने वालों को देखो, उसके अंदर जो तकब्बुर होता है, तो तबक्तुर होता है उनकी मिजाज के अंदर, इतना बड़ा फर्क है। कैसा ट्रांसफर होता है देखो, कैसा असर कबूल हो जाता है गैर शौरी तौर पर, कभी शौरी होता है कभी गैर शौरी हो जाता है। इंसान शौरी तौर पर गैर शौरी तौर पर कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली इख्तियार कर लेता है। तो जब वैसी चीज़ है तो एक इंसान दूसरे के पास जाता है तो ज़रूर उसके असर आप कबूल करता है। तो इखलास पैदा होने के लिए जहाँ बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, वहाँ मुखलिस की सोहबत है। अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो और मुखलिसीन की सोहबत में रहो। कौन उनके साथ हो जाओ, तुम रहो ना बस, कभी कभी जाके मिलना नहीं बल्कि उनके साथ लगे रहो। तो इखलास, एक ईमान के अंदर इखलास अगर नहीं है तो हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा। आमाल के अंदर इखलास नहीं है तो जहन्नम में रहेगा, फिर उसकी सजा भुगतने के बाद अल्लाह ताला चाहे तो निकाल देंगे, निकालेंगे अगर ईमान मौजूद है। हदीस में आता है जिसके राई के दाने के बराबर ईमान है तो निकाल लिया जाएगा, जौ के दाने के बराबर निकाल लिया जाए, गेहूँ के दाने के बराबर ईमान है तो निकाल लिया जाएगा। क्यों गया ऐसे अमाल करने के, जहन्नम में गया वाला फिर निकाल लिया जाएगा। बशर्ते कि ईमान सही ईमान हो, ईमान के अंदर रियाकारी ना हो, ईमान दिखाने वाला मुनाफिकाना ईमान ना हो। तो बहुत अफसोस के साथ मैं आपको सुना रहा हूँ कि आज भी जो है सही ईमान रिया वाला ना हो, निफाक वाला ईमान हो, सही ईमान बहुत कम लोगों में है। आमाल के अंदर इखलास नहीं है, आमाल के अंदर निफाक है ही वो तो, लेकिन ईमान के अंदर भी जो है बहुत जगह जो है देखा जाता है, जायज़ा लिया जाता है तो मालूम होता है कि तो सही ईमान भी मौजूद नहीं। तो हमको अपना जायज़ा लेकर देखना है, ईमान को भी खालिद बनाना है, अमल को भी खालिद बनाना है। अल्लाह ताला मुझे आप सब लोगों को इखलास के साथ ईमान और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल।